हेलो गाइज, मैं आज आपको मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। मैं आपको टर्बिटोलाइन सल्फेट ब्रोमाइड हेक्सोक्लोराइड गन पिंस एक्सपेक्टोरेंट के बारे में बता रही हूँ। ये इफ़ेक्टिव टर्बिटोलाइन सल्फेट ब्रोमाइड हेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड गन पिंस एक्सपेक्टोरेंट है जो किसी पेशेंट को प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, जो हमें वेट कफ की प्रॉब्लम है, वो वेट कफ यानी कि कफ आता है साथ में खांसी के साथ में, उसको ठीक करता है। लगातार 5 या 7 दिन तक इसका सुबह शाम 5 ml यूज़ लेने से ये वेट कफ की कंडीशन पूरी तरह से ठीक हो जाती है। सोलिन एक्सिप्ला कंपनी के। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब।